ये सेट कर ये क्रीम ऐड कर इसमें टमाटर का पेस्ट ऐड कर दिया उन्होंने। ये टमाटर का पेस्ट ऐड कर दिया। ये कढ़ाई मसाला, ये सूखा धनिया, ये गरम मसाला, ये काला मिर्च, डेकोरेट भी कर दिया इन्होंने। ये ऑर्डर तैयार है। और ऐड कर दिया मैंने। ऑयल ऐड किया, उससे कढ़ाई बन रही है। चिकन डाल दी। आइए आप यहाँ पर ऐड कर दिए इन्होंने चिकन। उसके बाद सॉल्ट ऐड किया है इन्होंने। यहाँ पर भी सॉल्ट ऐड कर दिया इन्होंने। पकाएंगे इसको 15 से 20 मिनट तक इसको बनाते हैं। ऑयल रिमूव कर रहे हैं, ऑयल निकाल देते हैं। ये टमाटर का पेस्ट कर दिया, हरी मिर्च, दूसरी कढ़ाई में भी मैंने तेल निकाल दिया इससे। ये सेट कर दिया। अचार गोश्त मसाला, काली मिर्च, सूखा धनिया, कढ़ाई मसाला, ब्लैक पेपर, गरम मसाला ऐड कर दिया इन्होंने। वाइट पेपर देख सकते हैं, कई तरह के मसाले ऐड किए इन्होंने। सफ़ेद ज़ीरा, धनिया ज़ीरा और ब्लैक पेपर ऐड किया। और ये सॉल्ट ऐड कर दिया इन्होंने एंड में।
ये क्या चीज़ थी लास्ट में डाला आपने? ये क्या चीज़ थी? कोबरा। क्रीम ऐड किया। एक्स्ट्रा ऑयल निकाल देते हैं। ये धनिया ऐड हो गया, ये अदरक ऐड कर दिया और साथ में नींबू डाल दिया और ये एडिशनल पर क्रीम डाल दी। कढ़ाई तैयार है, इसमें भी इन्होंने धनिया ऐड कर दिया। ये वाइट हांडी तैयार हो रही है और देख सकते हैं माशाल्लाह से कितनी डिलीशियस लग रही है। ये अदरक ऐड कर दिया उन्होंने, साथ में नींबू। करीबन के जी चिकन है। इसमें टमाटर का पेस्ट ऐड कर दिया उन्होंने, हरी मिर्च देख सकते हैं मसाले से। नान भी शेड कर रहे हैं, नान भी शेड की। हाँ, और ये अचार गोश्त मसाला, ये कढ़ाई मसाला, ये सूखा धनिया, ये गरम मसाला, ये काला मिर्च, जीरा, शानदार सी कढ़ाई बनने को रेडी है। देख सकते हैं ये जूसी और मज़ेदार लग रही है देखने में। डेकोरेट भी कर दिया इन्होंने, धनिया अदरक और नींबू डाल के, और क्रीम भी डाली है और ब्लैक पेपर भी ऐड कर दिया। जो एक्स्ट्रा ऑयल है वो निकाल रहे हैं, देख सकते हैं क्या बेहतरीन लग रही है। मैं क्या नाम आपका? उमर साहब, कितने टाइम से आप यहाँ पर? 10-12 साल। माशाल्लाह 10-12 साल हो गए आपको। ओह बेहतरीन। और मुझे कढ़ाई वगैरह की प्राइस बता देंगे? चिकन कढ़ाई क्या हिसाब है? चिकन 1200 रुपये किलो। 1200 रुपये किलो है। और हांडी, चिकन हांडी? चिकन हांडी 1600 रुपये किलो। इस तरह बीफ 1800 रुपये। 1800 रुपये किलो। और मटन कढ़ाई? मटन 2000 2000 रुपये किलो है। ठीक है, सबके डिफरेंट प्राइस हैं। और प्लस ये कि आपने रेसिपी वगैरह देखी, तो ये सारे इनके स्पाइसेस रखे हैं जो कि धनिया है ये। और ये कौन सा मसाला बताया था आपने? गरम मसाला है, पकाने के बाद डलवाता है। पकाने के बाद वाइट पेपर है, वाइट कढ़ाई के लिए। और ये कढ़ाई मसाला और अचार मसाला, ये जो चटपटा मसाला है जो स्पाइसी खाने के लिए जो लोग पसंद करते हैं। ठीक है, और ये आपने बताया था ब्लैक पेपर। ठीक है, और ये काला मिर्च ब्लैक पेपर है। अच्छा, ये ब्लैक पेपर है। ठीक है, और उसके साथ ये जीरा, सफ़ेद ज़ीरा। तो ये स्पाइसेस इनके रखे हुए हैं, आपके नाम जाने, ये सारे कढ़ाई में ऐड होते हैं। ठीक है मुझे बहुत शुक्रिया आपका, थैंक यू।
वालेकुम सलाम। कैसा है आप? ठीक ठीक। कितना टाइम हो गया आपको यहाँ पर? 1 साल हो गया। माशाल्लाह 1 साल हो गया। इसमें मसाले में पापिता डालना है, फिर प्याज का पानी डालना है, अदरक है, लहसुन है, वही चीज़ें डालते हैं। ये चीज़ें डालते हैं इसको बनाने के लिए। बहुत शुक्रिया।